हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू हेल्थ एंड आयुर्वेद। कैल्शियम हमारी बॉडी और बोन्स के लिए कितना ज़रूरी है ये तुम सभी जानते हैं। अगर कम उम्र में ही आपकी हड्डियों से टक टक की आवाज़ आती है तो आप इसको नज़रअंदाज ना करें। ये आगे चलकर एक गंभीर समस्या का रूप भी ले सकती है। आजकल की लाइफस्टाइल में हमारी कुछ भी खा लेने की आदत शरीर में न्यूट्रिएंट्स की कमी पैदा कर देती है। ऐसे में ये कमी ज़्यादातर कम उम्र के लोगों में हो रही है। इसका कारण है अनहेल्दी फूड, जिसमें कैल्शियम, विटामिन डी और जरूरी मिनरल्स की कमी होती है। हड्डियों के जोड़ों में कटकट की आवाज काफी सारे लोगों के शरीर में होती है। सामान्य तौर पर इसमें दर्द नहीं होता, लेकिन इसे आप हल्के में बिल्कुल ना लें। कई बार कटकट की आवाज आने की वजह हड्डियों की गंभीर समस्या भी हो सकती है। हड्डियों के जोड़ों से आने वाली ये आवाज ज्यादातर घुटनों से आती है। हमारी बढ़ती उम्र के साथ साथ घुटनों में फ्लेक्सिबल टिश्यू की कमी होने लगती है, जिसकी वजह से आपकी हड्डियां आपस में रगड़ खाती हैं और कटकट की आवाज आने लगती है। ये एक तरीके से गठिया रोग ही होता है। लेकिन कम उम्र में अगर कटकट की आवाज आने लगी है तो कई कारण इसके जिम्मेदार हो सकते हैं। कई बार मांसपेशियों में खिंचाव आने की वजह से भी ऐसा होता है। ऐसे में आवाज आने के साथ साथ जोड़ों में सूजन और दर्द भी होता है, जिसका इलाज बहुत जरूरी है। इसके लिए बस आपको अपने खान पान में कुछ चीजों को शामिल करना है। हड्डियों के जोड़ों में आने वाली इस आवाज को कम करने के लिए जरूरी है कि आप कैल्शियम से भरपूर चीजों को अपनी डाइट में शामिल करें, जिससे कि हड्डियों में एयर बबल्स बनने की समस्या भी कम हो। उसके लिए आपको रोजाना रात को मेथी दाना भिगो देना है और सुबह आप उस मेथी दाने को चबा चबा कर खाएं। ऐसा करने से हड्डियों में एयर बबल्स बनने की समस्या कम हो जाती है। साथ ही साथ दूध में हल्दी डालकर पीने से शरीर को कैल्शियम पर्याप्त मात्रा में मिलता है। गुड़ और भुना चना कैल्शियम का सबसे अच्छा सोर्स है। इसे खाने से जोड़ों को मजबूती मिलती है। और रोजाना खाली पेट आपको अखरोट जरूर खाना है। ये हड्डियों को मजबूत बनाता है और साथ ही साथ अखरोट में ओमेगा 3 फैटी एसिड होता है, जो हमारे जॉइंट्स में चिकनापन लाने में मदद करता है, जिससे कि हमारे जॉइंट्स स्मूथली मूव करने लगते हैं। इसके साथ आपको रोजाना 4 से 5 भीगे बादाम भी खाने हैं। बादाम खाने से शरीर को पोटेशियम मिलता है, जो शरीर में कैल्शियम से होने वाले नुकसान को बचाता है। कैल्शियम के साथ साथ विटामिन सी और आयरन भी हड्डियों के लिए बहुत जरूरी होता है। बिकॉज घुटनों पर बने कार्टिलेज घिसने की वजह से कटकट की आवाज आती है और ये कार्टिलेज कोलेजन से बने होते हैं, जिसके लिए विटामिन सी बहुत जरूरी होता है। शरीर में कोलेजन की पूर्ति के लिए विटामिन सी युक्त ब्रोकली, पालक, संतरा, नींबू जैसी चीजों को खाना बहुत फायदेमंद होता है। अपनी डाइट में इन सब चीजों को फॉलो करने के साथ साथ आपके लिए जरूरी है कि आप एक्सरसाइज भी करें, जो शरीर को फ्लेक्सिबल बनाए रखने के लिए बहुत जरूरी है। रोजाना आपको इसके लिए स्ट्रेचिंग एक्सरसाइज करना बहुत फायदेमंद है। बट अगर आपकी हड्डियों में चलते फिरते या उठते बैठते वक्त चटकने की आवाज आती है तो आपको किसी भी तरह की हाई इंटेंसिटी एक्सरसाइज करने से बचना है। इससे आपकी हड्डियों के खिंचने और टूटने का खतरा भी हो सकता है। तो फ्रेंड्स, आज हमने जाना कि अगर आपकी हड्डियों में कटकट की आवाज आ रही है तो आपको अपनी डाइट में किन किन चीजों को शामिल करना है। सो थैंक यू, स्टे हेल्दी, स्टे हैप्पी एंड स्टे सेफ, एंड डोंट फॉरगेट टू सब्सक्राइब माय चैनल। बाय बाय।